सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो Y300 प्लस के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करोगे। अगर आवाज़ बढ़ाना है या कम करना है तो प्रॉब्लम को यहाँ पे सोल्व कैसे करोगे इस वीडियो में बताएंगे। सेटिंग को ओपन करना, ऊपर की तरफ थोड़ा स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना। जिसे इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। नीचे देखने मिलता है ऐड वाला ऑप्शन है, यहाँ पे है, ध्यान दीजिए। इस वाले ऑप्शन को क्लिक ऑन कर देना है। जिससे गाइस इसको वॉल्यूम बढ़ाते हो तो ये बंद रहेगा, तो बढ़ाओगे तो यहाँ पे 100% वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर इसको ऑन करके बढ़ाते हो तो यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ रहा है। इसके बाद यहाँ पे 4 प्रकार के वॉल्यूम है ऊपर से, जो भी कम बेसी यहाँ से भी कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए।